दोस्तों आप सभी देख सकते हैं ये एक दूसरे के बिल्डिंग में काफ़ी ज़्यादा जॉइंट खुल चुका है। आप सभी देख सकते हैं और इससे नीचे पानी जा रहा है और काफ़ी ज़्यादा नीचे सीलन आ रहा है। आज स्पेशल जॉइंट का हम लोग काम करेंगे और प्रॉपर वीडियो आपको दिखाएंगे हम लोग, बने रहिए। काफ़ी ज़्यादा फटा हुआ है, आप सभी देख सकते हैं। दोस्तों अब हम लोग स्पेशल जॉइंट का ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं। आप सभी देख सकते हैं इसमें हमने डाला है बैगा रोड, आप सभी देख सकते हैं। और इसके बाद हम लोग ग्रुप को फिल करेंगे अपना मटेरियल से। जल्दी दिखा रहे हैं, बने रहिए। दोस्तों फीलिंग हो रहा है, देख सकते हैं आप लोग कैसे फीलिंग हो रहा है। इधर गिर रहे हैं, रोक दूं? रोक दूं। कितना आप सभी देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। फीलिंग हो चुका है हमारा, आप देख सकते हैं। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं पूरी बिल्डिंग क्रैक है ऊपर से नीचे तक, आप देख सकते हैं। बिल्डिंग के चारों तरफ क्रैक है। ऐसे ही हम लोग ट्रीटमेंट कर रहे हैं, वाटर प्रूफिंग कर रहे हैं हम लोग।